अल्लाह का बनाया एक ऐसा पक्षी जो सामने होते हुए भी दिखाई नहीं देता। ये है ग्राउज नाम का एक पक्षी जो पहाड़ों में पाया जाता है, लेकिन इसकी सबसे खास बात यह है कि ये शिकारी के सामने होते हुए भी दिखाई नहीं देता। आखिर इसके पीछे की वजह क्या है? दरअसल इसके शरीर पर उगे हुए बाल उसके आसपास के पत्थरों और पहाड़ों जैसे ही रंग के होते हैं, यानी ये जिस जगह बैठा हो उसमें ऐसा छुप जाता है जैसे गायब हो गया हो। और तो और जब सर्दी में बर्फ गिरती है और हर तरफ सफेदी छा जाती है तो ये पक्षी बदलते मौसम के साथ अपने रंग भी बदल लेता है। इसके शरीर पर सफेद रंग के बाल उगाते हैं ताकि वो बर्फ में भी छुपा रहे और शिकारी से बचा रहे। बेशक अल्लाह जबरदस्त बनाने वाला है।